अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी 5 न्यूज। मैं हूं उज़मा नाज। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद सत्याना के करीब झामरा रोड पर मोटरसाइकिल और रिक्शा में तसादम, रेस्क्यू जराए। हादसे में 4 अफराद शदीद जख्मी और 2 अफराद मामूली जख्मी। रेस्क्यू टीम ने बरवक्त मौका पर पहुंचकर जख्मियों को तिब्बी इमदाद फराहम की। शदीद जख्मी होने वाले अफराद को सिविल हस्पताल फैसलाबाद मुंतकिल कर दिया। हादसा 39 गाफ बे के करीब तेज रफ्तारी के बायस पेश आया।